हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 5 की पुस्तक वाटिका, जिसमें हम पढ़ेंगे पाठ 6 प्रकृति की सीख, जिसको हम सस्वर वाचन करेंगे और फिर हम उसके अभ्यास प्रश्न को हल करेंगे। तो चलिए हम इसका सस्वर वाचन करते हैं। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ, सागर कहता है लहरा कर मन में गहराई लाओ। सागर कहता है लहरा कर मन में गहराई लाओ। समझ रहे हो क्या कहती है, समझ रहे हो क्या कहती है, उठ उठ गिर गिर तरल तरंग, भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल उमंग। भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल उमंग। पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितना ही हो सिर पर भार। नभ कहता है फैलो इतना, ढक लो तुम सारा संसार। नभ कहता है फैलो इतना, ढक लो तुम सारा संसार। चलिए अब हम इसके भावार्थ को जानते हैं। संदर्भ: प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक वाटिका के प्रकृति की सीख नामक पाठ से लिया गया है और इसके रचनाकार हैं सोहनलाल द्विवेदी जी। तो चलिए हम इसके भावार्थ को जानते हैं। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ, सागर कहता है लहरा कर मन में गहराई लाओ। तो इसकी व्याख्या हो जाएगी। कवि कहता है कि प्रकृति हमें यह संदेश देता है, जैसे पर्वत सदैव सिर उठाकर रहता है, उसी प्रकार से तुम भी स्वाभिमान से जियो और ऊंचे यानी महान या बड़े बनो। उसी प्रकार से सागर लहराकर कहता है, मेरी तरह ही तुम भी अपने भीतर गहराई लाओ, यानी अपने अंदर जो है गंभीरता लाओ। समझ रहे हो क्या कहती है, उठ उठ गिर गिर तरल तरंग, भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल उमंग। व्याख्या इसका हो जाएगा। कवि कहता है कि उठती गिरती तरंगों को देखकर समझो कि वह क्या कह रही हैं। वह कह रही हैं कि तुम भी मेरी तरह अपने मन में मीठी मीठी उमंगे भर लो, यानी सदैव तुम प्रसन्न रहो। पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितना ही हो सिर पर भार। नभ कहता है फैलो इतना, ढक लो तुम सारा संसार। तो इसकी व्याख्या हो जाएगी। कवि कहता है कि जिस प्रकार पृथ्वी पूरे संसार का बोझ उठाकर भी अपना धैर्य नहीं छोड़ती है, उसी प्रकार से मनुष्य को भी धैर्यशील बनना चाहिए। हमारे सिर पर कितना भी बड़ा बोझ क्यों न आ जाए, हमें धैर्य नहीं छोड़ना चाहिए। और आसमान कहता है कि अपना विस्तार इतना करो कि यह संसार तुमसे ढक जाए, अर्थात तुम अपनी महानता से इस संसार में प्रसिद्धि को पाओ। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा
अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।